अगर आप बिल्ली पालते हैं तो आप जानते होंगे कि बिल्ली घर में सिर्फ एक ही इंसान के साथ सबसे ज्यादा अटैच होती है। लेकिन इसके पीछे क्या राज है, चलिए जानते हैं। बिल्ली हर एक को फौरन एक्सेप्ट नहीं करती। वह ऑब्जर्व करती है कि कौन उसे जबरदस्ती पकड़ता है और कौन उसे इग्नोर करता है और कौन उसे उसकी मर्जी से रहने देता है। कुछ लोग बिल्ली को बुलाते हैं, जबरदस्ती उठाते हैं, जबकि कुछ लोग बिल्ली को खुद चलकर आने देते हैं। बिल्ली हमेशा उस इंसान को चुनती है जो उसे आजादी के साथ मोहब्बत दे। इंटरेस्टिंग बात यह है कि बिल्ली कई बार खाना किसी और से लेती है और मोहब्बत किसी और से करती है। जब कोई बिल्ली एक इंसान को दिल से चाह ले तो फिर वह उसके जैसे किसी और को कभी दिल में जगह नहीं देती। इसीलिए बहुत सी बिल्लियां एक इंसान के जाने के बाद डिप्रेशन में चली जाती हैं। आपकी बिल्ली घर में सबसे ज्यादा किसे प्यार करती है, मुझे कमेंट में